दोस्तों अगर आप यह वीडियो देखने आए हो तो इसका मतलब यह है कि आपके भी फ़ोन में जो आवाज़ है वह बहुत कम निकल रहा है। दोस्तों अगर आपका फ़ोन बहुत ही पुराना मॉडल का है या बहुत ही पुराना फ़ोन है और आपके फ़ोन में जो आपका आवाज़ है बहुत ही कम निकल रहा है तो इस वीडियो को एक बार लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ऐसा ज़बरदस्त तरीका बताएंगे जिससे आप पुराने से पुराने फ़ोन के अंदर में अपने आवाज़ को 300 से 400 गुना ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने आवाज़ को 300 से 400 गुना ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं पुराने से पुराने फ़ोन के अंदर में तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को देखिएगा और जो ट्रिक मैं बताऊंगा उसको सिर्फ आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। 100% आपके फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि अगर आपके फ़ोन में आवाज़ कम है तो अपने फ़ोन की आवाज़ को हम कैसे बढ़ाएंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमें आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिएगा। आइए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे हमें अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना है। सबसे पहले दोस्तों आप अपने फ़ोन की सेटिंग पे जाइएगा। फ़ोन की सेटिंग पे जाओगे, हर फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन की एक सेटिंग होती है। इस पर क्लिक कर कर अपने मीडिया वॉल्यूम का जो आवाज़ होता है उस आवाज़ को फुल रखिएगा। अगर आधा है तो फुल रखिएगा। फुल रखने के बाद में इस तरीके से यहाँ पे जो आवाज़ का ऑप्शन होता है इसको भी इस तरीके से आपको यहाँ पे दबा के देखिए इस तरीके से फुल रखना है। रख लेने के बाद में अब आपको एक बार इस तरीके से अपने आवाज़ को फुल कर लेना है। उसके बाद में अगर फिर भी आवाज़ कम है तब आप लोगों को एक छोटी सी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन यही है जिसका नाम है साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम। इस एप्लीकेशन के डाउनलोडर 1 करोड़ से ऊपर हैं, 4.5 की रेटिंग है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा और इसको ओपन कर लीजिएगा। जैसे दोस्तों इंस्टॉल कर कर ओपन करेंगे सिंपल सा इसका इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। ओके करने के लिए कहेगा, ओके कर दीजिएगा। अलाउ करने के लिए कहेगा, अलाउ कर दीजिएगा। अब ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर आपको 6 डंडी आपको दिखेगी। ऊपर में यहाँ पर एक बटन होगा, बस इस बटन को ऑन कर देना है। दोस्तों बटन ऑन होते ही एक छोटा सा ऐड चलेगा। ऐड चलने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। इसके बाद एक लास्ट यहाँ पर देखिए वॉइस बूस्ट का ऑप्शन है। इसको कम से कम बीचों बीच अपने हिसाब से कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे 3 डॉट है, 3 डॉट पे क्लिक कर कर सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक कर कर यहीं पर मैक्सिमम अलाउड बूस्ट है, इस पर आपको क्लिक करके देखो अब यह 60 पे 70 पे कहीं भी सेट होगा तो आपको डायरेक्ट इसको 80 पे सेट कर देना है। कहाँ करना है? 80 पे सेट करने के बाद में अपने फ़ोन में कोई गाना, कोई वीडियो, कोई सॉन्ग चलाइएगा। आपके फ़ोन में जो आवाज़ पहले निकलता था ना उससे 200 से 300 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। आवाज़ बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर उससे भी ज़्यादा आवाज़ चाहिए तो 90 और 100 भी आप ले जा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा एक चीज़ का कि अगर आपका फ़ोन पुराना है, पुराना स्पीकर है तो ज़्यादा आवाज़ करने के कारण आवाज़ के कारण स्पीकर फट सकता है। तो इसको हम तो कहेंगे कि 80 पर चेक कीजिएगा, डायरेक्ट 100 मत कीजिएगा क्योंकि 100 पे बहुत ज़्यादा आवाज़ हो जाता है। 80 पे सेट करने के बाद में फ़ोन में गाना या वीडियो चलाइएगा। आवाज़ सही हो जाए तो आपको छेड़खानी नहीं करना है। अगर आपका फ़ोन नया है तो आप 90 और 100 भी ले जा सकते हैं क्योंकि नए फ़ोन में स्पीकर नया होता है। पुराना फ़ोन होगा तो आप 80 से ज़्यादा मत जाइएगा। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बता रहे थे कि अगर आपके फ़ोन में आवाज़ कम है तो अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो अभी तक तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।